अगर सरकार का रवैया ऐसा रहा तो जो ट्रैक्टर दिल्ली जाने पे भी कोई रोक नहीं सकता दूसरी बात जेती जो टी ओ था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन उसकी आज एक मीटिंग होने जा रही है जो किसानों के पक्ष में आते हैं वो तो सरकार लागू नहीं करती अगर किसानों के खिलाफ कोई कानून आ जाता है अदालत से वो तुरंत उसको लागू करने की कोशिश करती है ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਾਟਰਾ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਮਾਰੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਕੋਲ ਉੱਪਰ ਜੋ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਚਿਹਤਾ ਜਿਹਨੂੰ ਡਬਲ ਇੰਜਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਧੋਖਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਥੂਲ ਬਣਾ ਕੇ ਦਊਂਗਾ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਤੇਰੀ ਗਰੰਟੀ ਝੂਠਾ ਬੰਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਝੂਠਾ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਦਾ प्रधानमंत्री एमआ झूठ बोल के लोकां को गुमराह कर ले मुकेश चंद्र शर्मा सीनियर 22 प्रेसिडेंट बीकेयू राजेवाल क्या कहना चाहते हैं आज जो प्रेस किया जा रहा है देखिए पिछले दिन जो तेरह तारीख से हमारा एक आंदोलन हमारे साथी कर रहे हैं बॉर्ड पे उसके रिकॉर्डिंग जो हरियाणा सरकार ने बोला भी जी ट्रैक्टर जो है आप हाईवे पे नहीं ले जा सकते दिल्ली नहीं जा सकते आज हम सभी पूरे भारत में एक मैसेज देना चाहते जी ट्रैक्टर हमारी जमीन रक होकर जो हाईवे बने हैं उस पर जाने के लिए बिल्कुल तैयार है किसान जब चाहे हाईवे पे ट्रैक्टर ले जा सकता है अगर सरकार का रवैया ऐसा रहा तो जो ट्रैक्टर दिल्ली जाने पर भी कोई रोक नहीं सकता दूसरी बात जे थी जो डबल यू टी ओ था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन उसकी आज एक मीटिंग होने जा रही है वो अबू आबूताबी दवाई में हो रही है जो दो दिन में चले सम्मेलन वो दो दिन चलेगा छब्बीस और सताई का हम आज पूरे भारत की जथेबंदियां जो चाहती हैं जो भारत है डब्लू टी से बाहर आए क्योंकि जब तक वो उसके अंदर रहेगा हमें एम एस पी जो जिसकी हम इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं वो हमें मिलने की कोई भी उम्मीद नहीं है क्योंकि अगर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अधीन हमें चलना पड़े तो जो हमारी फसलों की है, कीमतें हैं वो जैसे वो चाहेंगे वैसे ही होगी उससे जो किसान को बहुत जो है हानि पहुंचेगी इसलिए हम चाहते हैं भी जो बाहर आए जो आज का है जैसे सड़कों पर आपने ट्रैक्टर लगाए हुए हैं देखिए उसका कारण ये बड़ा था जो हमारे साथी ही तेरह तारीख को पंजाब के बॉर्डरों पे हरियाणा के बॉर्डरों पे बैठे हैं और हरियाणा सरकार ने केंद्र सरकार के इशारे पर बड़ा तद किया और फिर हाईकोर्ट में क्रेट रैली गई उसमें क्या अपना पक्ष रखती है हरियाणा सरकार जो कि किसान जो ट्रैक्टर हाईवे पे लेके नहीं चल सकते तो आज हम दिल्ली की तरफ ट्रैक्टरों का जो अपना मुख करके उनको खड़ा किया भी किसान जब चाहे दिल्ली ट्रैक्टर लेके जा, जाना चाहे तो जा सकता है और क्या कहना चाहते हैं क्यों ऐसा जो व्यवहार किया जा रहा है देखिए सरकार की जो नीति है किसानों के पक्ष में नहीं है सरकार चाहती है देश के सभी जो व्यापार है चाहे खेती है चाहे छोटा व्यापारी है वो जो सब कारोबार छीन के देश के जो चंद कोपरेट कराने हैं जो असल मायने में जो सरकार चला रहे हैं वो सभी से छीन के किसानी छीन के बस सब उनको दे दे सरकार के उसी के जो खिलाफ आज हमारा प्रोटेस्ट है हाई कोर्ट का भी कोई फैसला आने वाला है आज देखिए फैसला आता है नहीं आता है लेकिन एक बात है फैसले लागू सरकारों ने करने होते हैं जो तो किसान के पक्ष में फैसले आते हो, वो तो आज तक लागू नहीं हुए जैसे हम द्वाबा को बिलोंग करते हैं दुआ में बड़ी जो खेती विभिन्नता बड़े बाग में की जाती है आज देखिए तीन तीन साल हो गए हमारे गन्ने के पैसे नहीं मिले ला तो जे बना है बगर आप चाहे तो चौदह दिन में किसान को पेमेंट देनी पड़ती है ला के मुताबिक शुक्र बैठ के ला के मुताबिक लेकिन वो अगर पंद्रमा दिन हो जाता है तो किसान को समृत ब्याज देनी पड़ेगी लेकिन आज तक वो तो हमें मिलता नहीं है जो किसानों के पक्ष में आते हैं वो तो सरकार लागू नहीं करती अगर किसानों के खिलाफ कोई कानून आ जाता है अदालत से वो तुरंत उसको लागू करने की कोशिश करती है आने वाले दिनों में क्या है? देखते हैं जैसे एस के एम की मीटिंग चल रही है जो हमारे दो फॉरम वहाँ कर रहे हैं उनसे तालमेल हो रहा है हमारा एक कमेटी बनाई गई है उसमें जो भी साझा फैसला होगा आगे की रणनीति वहाँ बनेगी हाँ जी क्या नाम है जी आपका आपका नाम जतदार कश्मीर सिंह जंडियाला बीके जू भारतीय किसान यूनियन आज जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं बारे में आज जो मोदी सरकार ने बाटरा पे बैठे हमारे किसानों पे ऊपर जो تشدد हो रहा मोदी सरकार ਦਾ ਚਿਹਤਾ ਜਿਹਨੂੰ ਡਬਲ ਇੰਜਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ੱਦਦ ਕਰ ਰਹਾ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਦੋ ਨੌਜਵਾਨ ਚਲ ਗਏ ਦੋ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਚਲ ਗਏ ਤੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡਰਾ ਵਾਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਮੈਂ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਤੇ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੋਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਡਬਲ ਇੰਜਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਗਰੰਟੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਲੈਖਤੀ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਐਮਐਸਪੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਕੇ ਦਊਂਗਾ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਤੇਰੀ ਗਰੰਟੀ ਝੂਠਾ ਬੰਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਝੂਠਾ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਐਨਾ ਝੂਠ ਬੋਲ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰ ਲਵੇ ਤੇ ਲੋਕ ਭਈ ਬਾਜ ਦੱਸੋ ਕਿਤੇ ਕਰਨਗੇ ਲੋਕ ਐਨੇ ਹਜ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਛੜਕਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਪੂਰੇ ਜਿਹੜੇ ਤੇ ਕੋਈ 5 6 ਪੁਆਇੰਟ ਅਸੀਂ ਮਿਥੇ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਹ ਰਾਮਾ ਮੰਡੀ ਉਦੋਂ ਕਾ ਸਾਡਾ ਫਲੋਰ ਉਦੋਂ ਕਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕਰਤਾਰ ਪਰ ਨਕੋਦਰ ਮਹਿਦਬੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬਲਕੇ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲੋਕ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਕੱਢਦੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਢੁੱਟੀ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਬਤ ਹੋਈ ਆ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਜੇ ਇਹਨੂੰ 24 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਉਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਬਦਲਿਆ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਲੋਕਤੰਤਰ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਾ ਹੱਕ ਸੀਗਾ ਉਹ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਊਗਾ ਮੁੜ ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਰਦਰ ਖੇਦਦਾ ਕਰੂਗਾ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਸਮਿਆਂ ਤੋਂ ਹੁੰਦੇ ਆਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਗਾ ਠੀਕ